और आज आज बारिश का मौसम है। आज बहुत तेज बारिश हो रही है। आप देख सकते हो पानी की स्थिति देख सकते हो। यहाँ पे जबरदस्त पानी, ये देखिए पूरा पानी भरा हुआ है ना। पानी इतना जबरदस्त है कि मतलब आप देख सकते हो यहाँ मतलब पूरे इलाके में जबरदस्त पानी है ना। यहाँ पानी की बौछार है। देखिए सब लोग आनंद लेते हुए यहाँ पूरा आनंद ले रहे हैं। यहाँ पर पूरा यहाँ पे आनंद लिया जा रहा है। देखिए चारों तरफ देखिए देख सकते हो पानी का पूरा समुद्र भरा हुआ है डाउन करके नीचे। तो आप देख सकते हो पानी पूरा और मजा आ रहा है। देखो ये पानी में कहाँ गए, पानी में जाते हुए देखो। माय गॉड, कौन गया? कौन गया? ठीक है आज ये पूरे इलाके में ये चल कैसे रहा है? चल कैसे रहा है? बहुत गंभीर है। अभी पूरे शहर में सबसे सर्वाधिक बारिश हमारे क्षेत्र में हुई है। बाकी दूसरे क्षेत्रों में बारिश छुटपुट वर्षा हो रही है, मगर इतनी ज़्यादा बारिश किसी और क्षेत्र में नहीं है। ऐसा पाया गया जैसे कि आप देख सकते हैं वहाँ गाड़ी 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 देखो गाड़ी के ऊपर चढ़ा हुआ उसकी फोटो खींच देते वैसे मुझे लग रहा था, लेकिन वो कपड़े नहीं पहने थे इसलिए नहीं फोटो खींची। ये नाला है, नाला है ये। पानी पूरा भरा हुआ है। वीडियो हो गया। वीडियो कहाँ? चलो चलो चलो, नहीं आएगा।
और ठीक है, तो आज यहाँ पानी दिखाते हैं, चलो जिसके कारण यहाँ पे देखिए, यहाँ पूरा पूरा पानी भर गया, जबरदस्त पानी। फोन उठ जाएगा, फोन आवाज